तो ऊपर चला जाता है। हाथ कोई दिक्कत नहीं। ओम। दोस्तों नमस्कार, मैं रमेश बिजारनिया। मैं मेरे YouTube चैनल में आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं आपको प्राण मुद्रा के बारे में बताऊंगा कि प्राण मुद्रा को आप कैसे लगाएं और प्राण मुद्रा के क्या फायदे और क्या बेनिफिट होते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा प्राण मुद्रा को कैसे लगाना चाहिए। दोस्तों ये मेरा हाथ है, आपको दिख रहा है। इस हाथ की ये जो रिंग फिंगर और ये छोटी अंगुली के दोनों के टॉप को जब अंगूठे के टॉप पर स्पर्श करवा देते हैं इस तरीके से, देख लीजिए दोस्तों, पूरा दिखाई दे रहा होगा शायद, एकदम पूरा दिखाई दे रहा है सबको। इस तरीके से ये दोनों अंगुलियों के टॉप को और अंगूठे के टॉप को इस तरीके से स्पर्श करा दे और इन दोनों अंगुलियों को सीधा रखें, तो इस तरीके से ये आपकी प्राण मुद्रा बन गई। एक बार और देख लीजिए दोस्तों, हाथ की इधर रिंग फिंगर और छोटी वाली अंगुली के टॉप को और अंगूठे के टॉप को जब हम आपस में स्पर्श करवा देते हैं तो ये क्या बन गई, आपकी प्राण मुद्रा। इस तरीके से आप प्राण मुद्रा बना सकते हैं। देख लीजिए दोस्तों, इस तरीके से इस प्राण मुद्रा को जब आप घुटनों पर टिका देते हैं फिर आप प्राणायाम करते हैं तो उसके आपको क्या बेनिफिट और क्या लाभ होते हैं और क्या फायदे होते हैं उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि प्राण मुद्रा हमारे प्राण को नियंत्रित करती है, हमारे प्राण को कंट्रोल करती है। दोस्तों अगर शरीर में प्राण नहीं है तो शरीर मर्द के समान है, निर्जीव के समान है। अगर शरीर के अंदर प्राण है तो सब कुछ है। दोस्तों प्राण मुद्रा सबसे बेहतरीन और बहुत उत्तम मानी जाती है। प्राण मुद्रा हमारे प्राणों की शक्ति का विकास करती है, हमारे प्राणों की कार्यशीलता को बढ़ाती है, हमारे प्राणों की शक्ति को बढ़ाती है और हमारे अंदर स्फूर्ति, शक्ति, उत्साह, उमंग, उत्साह का प्रभाव बढ़ाती है। दोस्तों अगर आपके अंदर प्राणों का संचयन ज्यादा होगा, अगर आपके अंदर प्राणों की शक्ति ज्यादा होगी तो उतने ही ज्यादा आप ताकतवर होंगे और उतने ही ज्यादा आप क्रियाशील होंगे, उतने ही ज्यादा आप तेजस्वी, स्वाभिमानी होंगे। तो दोस्तों ये हमारे प्राणों की शक्ति को बढ़ाती है। दोस्तों प्राण आपको पता होगा कि कहाँ स्थित होते हैं। दोस्तों हमने प्राण के प्रकार के बारे में भी वीडियो बना रखा है, उसका भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, उसको भी आप देखना। दोस्तों हमारा प्राण हमारे हृदय में स्थित होता है, तो हृदय से जुड़ी हुई जो भी समस्याएं हैं वो सारी समस्याओं को ये दूर करती है। चाहे आपको हाई ब्लड की प्रेशर की समस्या हो, चाहे आपको लो ब्लड प्रेशर की समस्या हो, या रक्त के प्रवाह की समस्या हो, या ब्लड के सर्कुलेशन की समस्या हो, इन सब को दूर करती है। दोस्तों ये हमारे हार्ट के वॉल्व और पल्स और हृदय की धड़कन को भी नियंत्रित करती है और हार्ट की कार्यशीलता को बढ़ा देती है प्राण मुद्रा। तो प्राण मुद्रा को लगाकर अगर आप प्राणायाम करते हैं तो आपका हार्ट सशक्त और मजबूत बनता है और दोस्तों आपके ब्लड को प्यूरिफाई कर देती है, यानी ये रक्त को शुद्ध कर देती है। अगर दोस्तों प्राण मुद्रा लगाकर आप प्राणायाम करते हैं तो आपके लंग्स मजबूत होते हैं, आपके फेफड़े सशक्त और मजबूत होते हैं, आपके फेफड़ों की क्रियाशीलता बढ़ती है और लंग्स के कार्य करने की क्षमता और कैपेसिटी बढ़ जाती है। दोस्तों जिनको भी श्वसन से संबंधित कोई समस्या हो या ब्रोंकाइटिस से संबंधित कोई समस्या हो, वो प्राण मुद्रा लगाकर भस्त्रिका प्राणायाम करे धीरे धीरे, तो उनकी ये सारी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएगी। दोस्तों जिनको अस्थमा से संबंधित कोई समस्या है, लंग से संबंधित कोई समस्या, डायफ्राम से संबंधित कोई समस्या है, तो वो प्राण मुद्रा को लगाकर अगर भस्त्रिका प्राणायाम करे धीरे धीरे अगर प्राणायाम करे तो
उनकी ये सारी समस्याएं जड़ से खत्म हो जाएगी। उनको कभी भी इन समस्याओं से जुड़ी हुई कोई समस्या पैदा नहीं होगी। दोस्तों, प्राण मुद्रा को लगाकर अगर आप प्राणायाम करते हैं तो ये सारी समस्याएं आपकी खत्म होती जाएगी और आपका जो शरीर का रस है वो भी शुद्ध हो जाएगा। यानी आपका जो शरीर के अंदर रस बनेगा वो शुद्ध रस बनेगा और पूरे शरीर के अंदर रस शुद्ध जाएगा। यानी रस से अस्थि, मज्जा, मांस, मेघ ये सारे बनते हैं दोस्तों। तो आपके पूरे शरीर का शुद्धिकरण कर देती है प्राण मुद्रा। तो दोस्तों, इस तरह से आप प्राण मुद्रा को लगाकर अगर आप प्राणायाम करते हैं तो आपके नाभि से ऊपर के सारी की सारी जो समस्याएं हैं गर्दन तक, यानी आपके ब्रोंकाइटिस तक सब समस्याएं खत्म कर देती है। चाहे वो हार्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो डायफ्राम, चाहे लंग्स या फेफड़ों से संबंधित समस्या हो या श्वसन नली से संबंधित समस्या हो, इन सब को दूर कर देती है प्राण मुद्रा। तो दोस्तों, प्राण मुद्रा को लगाकर आप हमेशा प्राणायाम करें। इससे आपके शरीर में स्फूर्ति, ताजगी, उत्साह, उमंग बना रहेगा और आप एक शक्तिशाली और तेजस्वी मनुष्य बने रहेंगे और आपके कार्य करने की क्षमता का भी सबसे ज्यादा विकास होगा। आप से लगातार काम करते रहेंगे फिर भी आपके कार्य करने की क्षमता में कमी नहीं आएगी। आपके कार्य करने की क्षमता में, कैपेसिटी में ज्यादा बढ़ती हुई जाएगी। यानी ये आपके शारीरिक क्रियाशीलता को बढ़ा देती है। तो दोस्तों, इस तरीके से ये प्राण मुद्रा आपको बहुत ज्यादा फायदा करती है। अगर दोस्तों मेरा वीडियो ये आपको पसंद आया हो, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट्स जरूर करें। मेरे मित्रों, इस बात का ध्यान रखें, ये ही मेरे को आपसे सहयोग चाहिए। धन्यवाद।